देख ब्रो, कल 1 बजे हम लोग घर से निकलेंगे, 2 बजे वाली बस में बैठेंगे और फिर सीधा लाहौर 2-2.5 घंटे में पहुँच जाएंगे, सही है। और वहाँ से मेरा दोस्त 1 मिनट, हाँ आप ठीक है, हाँ बोलो। वहाँ लाहौर मेरा एक दोस्त है, उसके साथ हम निकलेंगे इस्लामाबाद के लिए, उसकी गाड़ी एक मिनट, देख बस तू टाइम पे आ जाए, मैं टाइम पे आ जाऊँगा, मैं टाइम पे आ जाऊँगा, तो हमेशा लेट में। 1 मिनट, ओह मेरा नाक, थैंक्स ब्रो, यू वेलकम। काफी देर से फंसी हुई थी, पागल आदमी है।